चिकन मलाई बोटी। चिकन मलाई बोटी बनाने लगे हैं। आज हम लोग बारबेक्यू पे बनाने लगे हैं जी। लोगों ने फुल रेसिपी वॉच करनी है यूनिक तरीके के साथ। आइए वीडियो शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शेफ़ यूसुफ और आप देख रहे हैं शेफ़ यूसुफ चैनल। तो मलाई बोटी आज हम लोग बनाएंगे बहुत ही ज़बरदस्त यूनिक तरीके के साथ। बहुत ही आसान सा मसाला, लाइट होगी बिल्कुल। इतनी ज़बरदस्त रेसिपी, आप लोगों ने पूरी वीडियो वॉच करनी है। तो देखते हैं वीडियो।